दोस्तों खाने के मामले में इन दोनों भाइयों का मुकाबला यदि इस लड़की से करा दिया जाए तब इन लोगों में कौन सबसे बड़ा भुक्कर है, चलो देखते हैं। सबसे पहले ये लड़की जो 10 किलो चिकन बिरयानी अकेले ही सफा चट कर जाती है और ये पूरा चिकन अकेले ही खा जाती है। इसके अलावा ये एक बार में 10 आदमी का खाना अकेले ही खा जाती है और ये खाने को ठूस ठूस के खाती है। वहीं पर ये दोनों भाई जो खाने को ऐसे खाते हैं जैसे मानो ये 100 दिनों से भूखे और ये पूरा बकरा अकेले ही सफा चट कर जाते हैं। इसके अलावा ये दोनों मिलकर 100 से ज्यादा गोलगप्पे ऐसे ही निगल जाते हैं और ये दोनों गरीब लोगों को भी खाना खिलाते हैं। तो यार इन दोनों भाइयों के लिए 1 लाइक तो बनता है।